welcome back in our YouTube channel Commerce with Sanjeev sir. Friends, today we will discuss about accounting word. Okay, accounting word क्या है, क्या इसका मतलब है, आपने बहुत जगह से पढ़ा होगा, समझा होगा, अदर YouTube चैनल्स पे भी देखा होगा, लेकिन रियली आज हम बताते हैं कि अकाउंटिंग होती है तो होती क्या है। फ्रेंड्स, इसका मीनिंग एंड कॉन्सेप्ट क्या है और इसको कैसे इजीली हम समझ सकते हैं। देखो, जो वर्ड हमारा अकाउंटिंग है वो एक चीज को इंडिकेट करता है जिसका नाम है क्या, अकाउंट। ओके, अकाउंट इज अ ब्रीफ हिस्ट्री ऑफ एनी ट्रांजैक्शंस, यानी जो अकाउंट होता है उसके अंदर एक बड़ी सी हिस्ट्री होती है, किसकी, उस अकाउंट से रिलेटेड की। यानी अकाउंट का अपना एक क्या होता है, नंबर होता है। अरे यार इजीली समझना है तो जैसे आप अपना बैंक में अकाउंट खुलाते हो, जो आपको वहां से एक नंबर मिलता है और जब कभी आप अपना ट्रांजैक्शन कोई लेकर के जाते हो, उस नंबर को जैसे वो इंसर्ट करता है तुरंत बता देता है किस डेट को आपने कितना विड्रॉ किया, कितना डिपॉजिट किया, कितना इंटरेस्ट लगा, कितना इंटरेस्ट मिला, कितना पेनल्टी लगी, कितने आप पे एक्सपेंसेस चार्ज किए गए और कितना आपके लिए बोनस मिला। ये सारी जो हिस्ट्री है, ब्रीफ हिस्ट्री, वो आपको सिर्फ कहां से मिलती है, अकाउंट से मिलती है। सो गाइस, जितने भी बिजनेस में हमारे क्या हो रहे हैं, ट्रांजैक्शन, और जो ट्रांजैक्शन हो रहा है इसको आइडेंटिफाई करो। ओके, कि ये आइडेंटिफाई करके कि भाई किस अकाउंट से रिलेटेड है, उस अकाउंट में उस ट्रांजैक्शन की रूल्स एंड रेगुलेशंस को फॉलो करते हुए क्या करना, या तो पोस्टिंग समझ लो, पोस्टिंग का मतलब है कि इनको वहां पर सेट करना, और पोस्टिंग का सिनोनियम हम समझ सकते हैं रिकॉर्डिंग करना या रिकॉर्ड रखना। यही हमारी ऐसी रिकॉर्डिंग जिसके थ्रू हम सही से हम रिजल्ट्स निकाल सकें, हम एनालाइज कर सकें, हम जो चाह रहे हैं वो हम खोज सकें, वही हमारा क्या कहलाता है, अकाउंटिंग कहलाता है। तो अकाउंटिंग इज अ लॉन्ग प्रोसेस, ये एक लंबी प्रोसेस है, किसकी, किसी भी बिजनेस ट्रांजैक्शंस की, उसको आइडेंटिफाई करके। जो हमारे तीन अकाउंट होते हैं फ्रेंड्स, एक होता है कौन सा, पर्सनल, जो पहला होता है, दूसरा होता है रियल और तीसरा होता है नॉमिनल। भाई इन तीन के अलावा अकाउंटिंग के अंदर, तुम्हारी कॉमर्स के अंदर, अकाउंट के अंदर कोई भी अकाउंट और नहीं है, सिर्फ पूरी कॉमर्स बनी हुई है इन तीन अकाउंट्स पर। पर्सनल वो होते हैं जो किसी व्यक्ति से, फर्म से, संस्था से, यानी किसी का नाम आ जाए, नाम से रिलेटेड हो जाए, पर्सनल होगा। बहुत पूछा जाता है कैपिटल अकाउंट, ड्राइंग अकाउंट, कौन सा अकाउंट है यार, पर्सनल होता है ये। ओके, तो जो पर्सनल अकाउंट होता है उसमें सिर्फ नेम से संबंधित, रियल जो हमारी असेट्स, जो चीजें हमें दिखाई देती हैं, और नॉमिनल जो हमारे एक्सपेंसेस हैं एंड इनकम्स हैं उनसे संबंधित होता है। तो कोई बिजनेस ट्रांजैक्शन हो रहा होगा वो तीन कैटेगरी में से एक कैटेगरी को फॉलो कर रहा होगा, क्योंकि डुअल एस्पेक्ट जब हम करेंगे तो हो सकता है उस ट्रांजैक्शन में दो बातें निकल करके आ रही हों, तो वहां पर हम ये देखेंगे कि कौन कौन से अकाउंट से ये बिलोंग्स करता है, उसी अकाउंट में जाकर उनको एक सिस्टमैटिक ढंग से रिकॉर्ड करना, यही हमारी क्या कहलाती है, अकाउंटिंग कहलाती है। और अकाउंटिंग इस तरह की होती है कि जिसके द्वारा एक ही स्थान पर हमें सारा रिजल्ट्स पता चल जाता है, उसी को हम क्या कहते हैं, अकाउंटिंग कहते हैं। फ्रेंड्स, जैसे मैंने आपको एग्जांपल दिया आपके अकाउंट नंबर का, यार एक बार जैसे ही अपना आप अकाउंट ओपन करते हो, जो लोग नेट बैंकिंग यूज करते हैं, आप देख रहे हैं अपना जैसे ही अकाउंट नंबर इंसर्ट करते हो, प्रोसेस में जाते हो, सब कुछ आपको एक प्लेस पर मिल जाता है। सेम यहीं पर कितना भी बड़ा बिजनेस क्यों ना रन कर रहा हो, उसमें जो बड़ा सा बिजनेस है उसमें जिस रिजल्ट को हम चाहते हैं, उस रिजल्ट को प्रोसेस के थ्रू जब जाते हैं तो एक ही प्लेस में सब कुछ मिल जाता है। यही चीज हमारी क्या कहलाती है, अकाउंटिंग कहलाती है। फ्रेंड्स, उम्मीद है बिल्कुल समझ में आ गया होगा, और इसको और अच्छे से समझने के लिए हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में जाइए, अपना जो क्लास है उसको सेलेक्ट कीजिए, आपको सब कुछ वहीं पर मिलेगा, क्योंकि अकाउंट, बिजनेस स्टडी और इकोनॉमिक सब कुछ यहीं पर मिलेगा। नया चैनल है, आपकी हेल्प के लिए अब हम आगे बढ़ चुके हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।